जब आप वापस आए अपने बेटे को मिलने वादी मक्का में तो क्या देखा कि बेटा जो है एक दरख्त के नीचे तीर ठीक कर रहा है, तो जब बाप ने बेटे को देखा बेटे ने बाप को देखा तो मोहब्बत ने जोश मारा एक दूसरे को पहचान लिया और गले मिले और जोर से रोए बड़ी जोर से रोए और ये आलम ऐसा था कि जो वहां पर परिंदे उड़ रहे थे उनसे भी न लाया गया वो भी उदास हो गए आलम ही कुछ ऐसा था कि एक बच्चा नौ मोलू दूध पीता बच्चा छोड़ के गए फिर तब उसको मिल रहे हैं जब वो बच्चा जवान भी हो गया और उसकी शादी भी हो गई और जब बाप और बेटा मिले तो बेटे ने यह नहीं कहा कि अब्बा आप तो हमारे साथ रहे नहीं हैं आप आपने तो हमारा हाल भी दरियाफ्त नहीं किया मुझे पाल पोस के बड़ा किया मेरी तरबियत तो मेरी माँ ने कि आपने तो कुछ किया ही नहीं है जैसे आज होता है बाप शहर से बाहर चला जाए बाहर बाप मुल्क से बाहर चला जाए दो तीन साल बाद वापस आए तो माँ पीछे बच्चे की तरबियत कुछ इस तरह कर रही होती है कि देख बच्चे तेरा अब्बा तो तुझे मेरे मत्थे मार गए ना तेरी तो हालत भी नहीं दरियाफ्त करता तो ये माएँ अपने बच्चों की तरबियत कर रही होती हैं फिर वही बच्चा जिसके लिए बाप अपना मुल्क छोड़ के जाता है अपने बहन भाई छोड़ के गया सब कुछ छोड़ के गया जब वापस आता है तो क्या मिलता है बिगड़ा हुआ बच्चा नाफरमान बीवी और वो बच्चा बाप के सामने खड़े होकर सीधा जो है ना बकवास कर रहा होता है कि अब्बा आपने तो हमारे लिए कुछ किया ही नहीं है अब्बा मुझे पाल पोस के बड़ा किया मेरी तरबियत तो मेरी माँ ने किया आपका तो कोई किरदार ही नहीं है ऐसे होता है कि नहीं होता माए ऐसी तरबियत नहीं करती अगर शोहर घर मुल्क से बाहर चला जाए तो वहाँ पर देखें छोटा सा बच्चा छोड़ के गए थे जब वापस आए तो बड़ा और शादीशुदा। ये यह नहीं कहा कि अब्बा आप हमें छोड़ के चले गए थे हम आपसे नाराज हैं कि रब के राजा थे, हम उस पर राजी गए ये माँ की तरबियत थी अगर आज की माए भी ये तरबियत करें कि बेटा तेरा अब्बा तेरी वजह से शहर से बाहर गया है तेरा अब्बा तेरी वजह से मुल्क से बाहर गया है। वो हमारे लिए करने गया है तो बच्चों के दिल में बाप की मोहब्बत पैदा होगी ये भी एक दर्स है हमारी माओ बहनों के लिए कि बच्चों के दिल में बाप की नफरत ना पैदा की जाए मोहब्बत पैदा की जाए